भाई विदाउट फिल्टर ये बकरे की खूबसूरती देख लो भाई, कोई फिल्टर यूज़ नहीं किया हूँ। ये तो ट्रेलर है लाला गोट फार्म के आंगन से। आज ऐसे ऐसे बकरे दिखाएंगे कि अड्डूल गोट लवर्स का दिमाग खराब हो जाएगा। अंदर का गुलाबीपन देखो खाली इसका, ओहो। और फुल हीट मशीन है, फुल हीट मशीन भाई, माशाल्लाह भाई, बहुत खूबसूरत बकरा, क्या बात है।